से चार बन गया शेर। हर बात के अंदर जब तक दर्द न वह, फिर दर्द ताई पैदा वह जब इश्क जलाल पैदा वह। शायर फतेह मोहम्मद साहब रानी लिखिया, लाभ लाण की पूछो पतंग को लू, निकले विच तो आपके जान जिसकी, शोर नहीं करियो मेहरबानी करियो। पतंग उड़ की गल पूछनी, जिस वेले शमा बल है तो पतंग उड़ तो उड़ तो चले आवे, कितनी सोहनी उड़ान वाली जिंदगी ले गए आवे, लेकिन शमा ते कुर्बान कर गए ते जिंदगी वापस लेके नहीं जातो। यारी को दावो जुड़ो पक्को जाहिर करके दस के चले जाए, हार खा के नहीं जातो बल्कि कमाल दस के जाए। उसने के यारी आज भी इस दुनिया मारी के अंदर यारी का ना ना दाग लाग है, लोग काफी काफी मंजिला के नाल खेड करता रहे, तो यारी और चीज है, यारी अगर वह तो फिर पतंग जैसी। लेकिन शायर अपना ख्याल के अंदर से ये लिखे, महार मोहब्बतांगी ना वक्त देना जो यार रह गए, मुंडे महार मोहब्बतांगी ना वक्त देना जो यार रह गए। मेरे यार आजीज अगयार होए ना मैं बुला के ना तू यार रे गे, बने मन से ना कुंदी यार चल गए, बने मन से ना कुंदी यार चल गए। दुनिया जिंदगी ते दिन चार रे गे, सोए जुल्म की ताहुना वेड़े आले में जानना यार जी छोड़ दीजा, जो युसुफ नक के बाप बोलो, जो युसुफ नक के बाप बोलो, भैया खून बिच सुलेखा नाल में साग दा साग ऐसी गुण मिश्रिया चीज तू जोड़ दीजा, बने मन बिकिया यूसुफ नाल दिरमा, बने मन बिकिया यूसुफ नाल दिरमा, उसने उसने शायर के नीम मुड़ी महार मोह।
ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦੀ ਨਾ ਉਹ ਵਕਤ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਯਾਰ ਰਹਿ ਗਏ ਤੋ ਗੱਲ ਵੀ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਕਿ ਮਜਨੂੰ ਜਿਸਾ ਯਾਰ ਕੀਤ ਰਿਹਾ 12 ਸਾਲ ਰੁਸ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਜਾਗ ਵਿੱਚ ਬੈਸ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਪਹਾੜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਤੇ ਲੈਲਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਨਾ ਸਾ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਦਿੱਤੋ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਜਾਣ ਦਿੱਤੋ 12 ਸਾਲ ਰੁਸ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਬੈਸ ਦੇਖੋ ਆਸ਼ਿਕ ਕਿਤਨਾ ਪੱਕਾ ਥਾ ਹਰ ਮਿਸਾਲ ਵੀ ਅਗਰ ਲੱਕੜੀਆਂ ਵਾਲੋ ਪਹਾੜਾ ਕੋ ਫਟ ਨਾ ਮਾਰ ਤੋ ਉਸ ਵਕਤ ਵੀ ਸਾਹ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਸਾਹ ਜਦ ਹਾਈ ਨਿਕਲੀ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਆਈ ਹਾਈ ਲੈ ਲੋ ਦੇਖੋ ਇਸ਼ਕ ਕਿਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਫਿਰ ਰਾਂਝੋ ਗਰਾਵੋ ਕਰੇ ਖੇੜੇ ਉੱਪਰ ਕਾ ਅਫਸੋਸ ਹੈ ਇੰਨੀ ਮੇਰੇ ਉੱਪਰ ਬੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਓ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀਰ ਜੁਦਾ ਕਰੀ ਸ਼ਾਇਰ ਗੱਲ ਕੋ ਜਵਾਬ ਦਿਆ ਕਰ ਨੀ ਜੋ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਨੀ ਹੋਇਆ ਖਾਸਾ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਜ਼ੁਲੇਖਾ ਨਾਲ ਮਿਸਾਕ ਦਾ ਸਾਹ ਕੈਸੀ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਕੋ ਸਾਗ ਜਿਹੜਾ ਥੋ ਉਹ ਮਿਸਾਕ ਕੋ ਹੋਇਆ ਵੋ ਥੋ ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਬੀਬੀ ਜ਼ੁਲੇਖਾ ਨੇ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਕਾ ਜੰਮਣ ਤੇ ਪਹਿਲਾ 40 ਸਾਲ ਖਾਬ ਮੈਂ ਦੇਖਿਓ ਥੋ ਉਸ ਵਕਤ ਪੁੱਛਿਓ ਥੋ ਤੇਰੋ ਕੇ ਨਾ ਹੈ ਤੋ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਨੇ ਦੱਸਿਓ ਨਾ ਕਿ ਮੇਰੋ ਨਾਂ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਹੈ ਵੋ ਉਸਨੂੰ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਤੋ ਅੱਜ 40 ਸਾਲ ਥਾ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਤੋ ਬੀਬੀ ਜ਼ੁਲੇਖਾ ਜਦ ਬਾਲਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਬਾਪ ਨੇ ਪੁੱਛਿਓ ਕਿ ਤੇਰੋ ਅਕਦ ਕਰਾਉਂ ਉਸਨੇ ਉਸ ਵਕਤ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਅਕਦ ਅਗਰ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਬ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਹੀ ਵੀ ਥੀ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਜਿਹੜਾ ਥੋ ਤਾਂ ਵੋ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਨਹੀਂ ਥਾ ਉਸ ਵਕਤ ਵੋ ਮੈਂ ਅਜੇ ਪੈਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਥਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਉਸਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਸਰ ਕੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੋਇਆ ਥਾ ਮਿਸਰ ਕੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿਹੜਾ ਥੋ ਤੈਮੂਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋ ਸ਼ਕਲ ਕੋ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੋ ਥੋ ਕਾਬਲ ਥੋ ਗਾੜੀ ਵੀ ਬੈਟਰੀ ਲਾ ਕੇ ਸ਼ਕਲ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਵੇ ਥੀ ਇਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਥੋ ਲੇਕਿਨ ਬੀਬੀ ਜ਼ੁਲੇਖਾ ਕੋ ਕਹਿਣ ਥੋ ਮੈਂ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮਿਸਰ ਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਓ ਜਿੱਦ ਤੱਕ ਨਿਕਾਹ ਹੋ ਪਿੱਛਾ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਕਿ ਆਵਾਜ਼ ਸੂਰਤ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਖਾਬ ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਥੀ ਜਿਹਨੇ ਸੂਰਤ ਦੇਖੀ ਤਾਂ ਉਸ ਵਕਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂ ਵੱਧ ਕਾ ਹੋਰ ਸੂਰਤ ਥੀ ਜਾਂ ਕਾ ਹੋਰ ਸੂਰਤ ਸ਼ਾਇਰ ਕਹਿ ਰਾਂਝਾ ਨਾ ਤੂੰ ਗਰਾਵੋ ਨਾ ਕਰ ਬੜਾ ਬੜਾ ਪਰ ਕੁਛ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥੋਂ ਕਾ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਏ ਅਕਸਰ ਲੋਕ ਜਦ ਕਿਸੇ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੀ ਤੋ ਲਈ ਅੱਗੇ ਆ ਗਏ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਜਿਸਲੇ ਰੁੜ ਜਿੰਦਾ ਉਸਲੇ ਕਹਿ ਕਾ ਗੱਲ ਬੜੀ ਹੋ ਗਈ ਜੇ ਦੋਏ ਗੱਲ ਨਾਲ ਹੀ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਾਇਰ ਸਾਬਤ ਕਰ ਗਏ ਤੇ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਨੇ ਜਦ ਖਾਬ ਦੇਖੀ ਤਾਂ ਬਾਪ ਨੇ ਮਨ ਕੀ ਕਿ ਖਾਬ ਨਾ ਦੱਸੀ ਪਾਈਆਂ ਯਾ ਰਾਤ ਰੱਖੀ ਇੱਕ ਤਾਂ ਵਾ ਗੱਲ ਸੀ ਦੂਜਾ ਜਦ ਸ਼ੀਸ਼ੋ ਦੇਖਿਓ ਉਸ ਵਕਤ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਿਆਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਕਿਹੜਾ ਖਿਆਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਅਗਰ ਯਾ ਸੂਰਤ ਕਿਸੇ ਨੇ ਖਰੀਦਣੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਤਨੀ ਇਹ ਕੀਮਤ ਇਸਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਵੇਚਣ ਨਾਲੋਂ ਕਿਤਨੀ ਕੀਮਤ ਕਰੇ ਤੇ ਲੈਣ ਨਾਲੋਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਰੀਦ ਹੈ ਅਗਰ ਐਸੀ ਸੂਰਤ ਦੇਣੀ ਵੈ ਆਪਣੀ ਸੂਰਤ ਦੇਖ ਕੇ ਯਾ ਗੱਲ ਸੋਚੀ ਜ਼ਹਿਨ ਮੈਂ ਕਹੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਨਾਲ ਵਗਲ ਨਜ਼ਰ ਮੈਂ ਰਹਿ ਗਈ ਫਿਰ ਚਲਤਾ ਚਲਤਾ ਖੂਹ ਵੀ ਬਾਹਰ ਦੇਖੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵਿਕਣ ਗਈ ਬਾਹਰ ਵੀ ਦੇਖੀ ਰਾਜ ਮਿਸਰ ਮੈਂ ਜਦ ਪਹੁੰਚਿਆ ਜਦ ਬੀਬੀ ਜ਼ੁਲੇਖਾ ਨੇ ਖਰੀਦਿਓ ਉਸ ਵਕਤ ਸਾਰਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਸੱਟਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਬੁੱਢੀ ਦੋੜੀ ਵਾ ਵੀ ਚਲੇ ਗਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਉਸਕੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜੀ ਸਰਮਾਇਆ ਥੀ ਸੂਦ ਕੀ ਕੱਟੀ ਥੀ ਬਾਬਾ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਦੋੜੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਬੜਾ ਬੜਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਨਾਲ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਤੋਂ ਵਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੀਓ ਜਾਤੋ ਬੜੀ ਬੜੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਸੱਟਿਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਤੇਰੀ ਸੂਦ ਕੀ ਅੱਟੀ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਉਨੀ ਆਈ ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਰਮਾ ਜਦ ਅੱਲਾ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਆਪਣਾ ਯੂਸਫ ਕਾ ਖਰੀਦਾਰਾਂ ਨਾ ਬੁਲਾਵੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਵੀ ਪਿਆ
शौक न तोड़ गया। तो नबी यूसुफ ना उस वक्त जिब्राइल ने आगे क्यों अल्लाह ने हुक्म किया जिब्राइल ने जा कर्म कह गया भैया वही सूरत है इसको देखे तो कोई ले सके कोई यो मूल पार सके देखो सूरत की वह सूद की अट्टी कीमत हुई तो गमान खत्म हो गया। इसे ने सियाणा लोग कह के घर किसे बलागा मुंह में भाषते अल्लाह माफ करे। उस वक्त की गल यह भाई का बड़ी गल होगी शायद कहा इस बला का मुंह में पास गयो अगर किसे बलाते को बच्चे देगा भाई दीतो लियो गया। मेरी इश्क सवलो नहीं था तो मारे के था ते आशिक अरे के आखे ते आशिक मरदवे मरते ना आज की बात नहीं या चलती है कौन आशिका लोग की बात चले शमस तो मरे जैसा बास लाली के कबर में साबनी शमस तो मरे साहब ने बास लाली के कबर के अंदर साबनी है कोई मुर्दो गुजर गया बहुत मौलाना साहब ने तकरीर करी भाई साहब है बात पढ़ो सच्चाई चलो शमस तो मरेज मलंग था नच कुदया भाई को साहब नहीं मर गए बंदो मुक गए तो कहो साहब है तो बांस लग गई जिस वक्त बांस लग गई मौलवी ने इस गल के अंदर पकड़ लियो कि भाई अगर साहब नहीं है तो शर्त रखा इस गल को मुतालो करा शम्स साहब ने शर्त रखी क्या शर्त रखी कि अगर मुर्दाना साहब है साहब इस तो लियो है तो फिर शम्स ने अपनी चम ला के छोड़ अगर साहब नहीं है तो फिर मौलवी ने भी यह गल रखी कि भाई वो भी अपनी चम चाह दूंगा एक दूजा को चम लानो यह शर्त होगी। रात को टाइम हो गया मुर्दो दफन कर गए पानी को एक पांडो रख छुड़े ऊपर चर्च के वास्ते कि सुबह देखांगा जो पांडो डुलियो है या नहीं डुलियो चर्च इसे ना पास हुए रात सुता हुआ है तब तक ख्वाब आ गए सरकारे मदीना ख्वाब में आ गए जिला ख्वाब में आया देखा तो एक पानी की टूटी भी कूल न बनाने लगा शमस ने पूछो कि तम टूटी भी कूल न क्यों बनाए लगाओ सरकार मदीना ने जवाब दी तो मैं शमस या दीन की कूल थी या कूल तू आई तोड़ गया ता हूं खुद बनाऊ लगो उसे वक्त जागे और उसे वक्त दौड़ गयो कब्रिस्तान की तरफ ले गो अपना जरा संदर था उसके कोल कब्र रात इकला ही नहीं खोल गए पानी डोल गए मैयत के सिर उल्टी हाल कर गए कब्र फिर बंद कर गए सरगी न मोड़ गए वापस आ सुबह जा शर्त के ऊपर फिर खड़ो हो देखा अल्लाह का मलंग क्या चीज खोलो जी कब्र का देखा जब कब्र खोली तो देखे तो हिसाब हो जना नहीं जाकर कम किए वो थो लेकिन मौलवी की बात सच्ची करा छुड़ी शरीयत को मामलो टूटन नहीं दी तो मौलवी जोश में आ गए भाई देख कितना गलत है कल किए थो राज से वापस मत है बस एकदम शर्त आला बंदा जरा तैयार हो गया शमस को चमड़ो लाड़ू शमस नहीं क्या इस तरह मेरा चमड़ो लाने की कोई जरूरत नहीं मेरी शर्त है
तो चांद उसकी ऐसी थी सिरगा छता पोचे थी ना पैर को छत जीरो फरा करके अपना हाथ में पकड़ी था चम अपना ने क्योंकि अल्लाह का हुक्म के नाल उतर जा मेरी लफस है मेरा झूठो न करी एकदम चमड़ो उतर गया चमड़ो जल्दा अगर दे छिड़े तो बस हर एक ना अपनी नजर में यह गल लगी कि देखो कितने झूठो बंदो तो देखियो हूं चम लथो तो के बने चल गयो हंस गयो जेड़ा कोई देखा हम भाई वो शख्स है जिसको चमड़ो लाया हुआ है उसके नीड़े कौन लगा है 40 दिन कोई नजदीक नहीं जाता और 40 दिन नस्तो रही और पुखो बिल्कुल 40 दिन अक्सर एक कसाई की दुकान था आगे कभी गोश खत्म हो गया कुछ छोड़ा बदू शदू दरिया वहां कभी जबरदस्ती उसको लिया दुकान बंद ना कर सके वो जब तक समझ पहुंच के दूध लेगा हूं फिर कौन फोन कर दे कोई नेड़े नहीं जानते तो भाई गुनगार बंद हो जला लाओ मुंह किया था तू भी समझ तो हूं भी समझ आ मेरा जो फोन कर दे तेरे एकदम आ गया मर्द को कहनो पैसो दी आयत को घर कौन लगो बगदाद में पता चले यार मियाला पीर ये दौड़ता पहुंचे एकदम आगे पहुंचा है शमस जरा थम पूरा इलाका नगर कर के शमस ने क्यों खाए हूं अपने वास्ते साग को नूंद है इलाको में घर कर लियो तेरो ना को तो हाथ लिया तो सिर करनी लाश करनी वे कत्ल नहीं होता ये कत्ल हो गया हम अपने वहां से साफ पुन लोगों में किसी ने कुछ नहीं किया उस वक्त यार मेला नहीं क्योंकि हूं इसके बाद जिस आलमा में मेरे को जो मदद मंगाएगो उसकी मदद जरूर हो गई इस लफज के ऊपर रह गया इसलिए यह लफज उन्होंने की यारवीं आला पीर नहीं की हर शमस ने जीने को चल मुड़ जा अल्लाह के बाद नहीं मुड़ गया तो यह बात नहीं इजहार करी कि राज की राज अपनी बचत रखी अगलंगे सामने अपनी मंजिल जी आवाज जाहिर करके दसी तो कैनान के बीच आज भी लोग सीधो मकान बढ़ा के ले चले तो पूरा तैयार करें वो आपे डिंगो हो जाए तो मर्द की दुआ है और अक्सर लोग कहना तेरा आड़ है जिड़ो तेरा आड़ में बड़ी गर्मी हुआ है मर्द को एक दिन मुकरार किया हुआ है उस तेरा आड़ के ऊपर आज भी कैनान में वो दिन बराबर उतना टाइम आ गए जितना टाइम उस वक्त आया था जाके आशिक बने फिर खासी लंबी मंजिल इस तरह भी खासो दौड़ना पड़ा साबर नबले सुवे सदमा अयूब साबर ना कितना बड़ा मामला हो अल्लाह की जात ने जा गए शैतान अबलीस ने क्यों मैं तो दुनिया का बेशक पैदा करे पर जितना सजदा हूं करूं तो उतना कोई नहीं करता जितनी वफा तेरी का हूं करूं तो उतनी कोई नहीं करता अल्लाह ने क्या देख है जा रहा है अयूब ने देख कितनी क्या वफा मेरी करे तो शैतान ने क्यों वफा तो बेशक अखे करे वो लेकिन वो माड़ा बहुत ज्यादा उसके को नहीं करे लगो उसके राज का माल दी तो वो जहाँ देखेगा वो माल भी नहीं रह सके फिर भी वो मेरी सेवा करेगा मेरी याद जरूर करेगा
वो माल भी खत्म हो गया। फिर कहने लगा कि जा उसका कोला देख, आज वो माल नहीं रहे। अखे तो उसके कोला औलाद बहुत सारी है ना, पूत है ना बहुत सारा, उसने ना पूतंग उसने, ये पूत भी नहीं रहा। फिर तीजी मरतबा कहने लगा जा देख, आज भी वो मेरा जिक्र करे लगो, वो शुक्र करे लगो, वो क्या उसके कोला उसन है ना, कब उसन भी नहीं रहे लाइट वो उसन भी हो जा पहुंचो। और एक एक बाल गए तरह तरह कीड़ा था, लेकिन हाय सिर भी निकल। एक दिन जाते कीड़ो चढ़ गयो, एक बार भी चढ़े, दूसरी बार भी चढ़े और तीसरी बार भी चढ़े, उस दिन हाय पुकार निकली। उस वक्त अल्लाह की दात ने कहना होगा कि आज मेरा कीड़ा ने भी मेरी नफरत हो गई, और किसी गल वास्ते नहीं रोना मगर इस गल वास्ते रोना कि इन कीड़ा ने भी आज मेरी नफरत हो गई। फिर उस दे तन पीड़े पाए ते भूले जुदा तर गया। बात जिस वक्त सुनी के कीड़ा के वास्ते जब आय करी हजरत अयूब ने, उसमें अल्लाह की जात ने वही ने हुक्म किया जा हूं उसने रहमत का पानी के नाल स्नान करा गया, तो हूं उसकी अजवाज जी थी पूरी हो गई। साबर ना पियो, नहीं तो अयूब था साबर, फिर बात मना जब सबर कियो ता सबर, साबर ना पियो। इश्क़ के मामला करे इब्राहिम खलील चिखाने आग को हम कसी, ठंड भी ना हो कि इब्राहिम फिर जाए, और इतनी गर्म भी ना हो ये आजाब हो जाए, गर्मी लग जाए, मगर काद शैतान ने आगे कहो इब्राहिम देखे हो अल्लाह अल्लाह करे तो आज तेरे वास्ते आग को कीर बाड़े हो ना, हूं पता चले को तिना इब्राहिम जी के नहीं वो बात है, तो मेरा मौला की रजा भाई मेरी रजा। और इब्राहिम ने पूछो भाई के जरिए अल्लाह की जात नहीं कि तू नाराज मत है, चिखा में बेशक बनाई, तू सुना तेरी रजा है कि नहीं। अल्लाह ताला की जात को कहनो और इब्राहिम को मन्नो, फिर अगर चिखा होगी थी तो उसके बाद और किड़ी मंजिल की जरूरत थी। इसे इश्क खलील नबीनो तयूब रचिका बस गए, इसे ओ इश्क खलील नबीनो तयूब रचिका बस गए, नबी दे ओ
ही मगर चिखा पर चाड़ चुके थो, इस्माइल की क्या जरूरत थी कुर्बानी लेनी, लेकिन नहीं, जिस तो इंतजाम लेनो वह बार बार लेनो वह, एक बार पास नहीं कोई भी हो तो। फिर मारा वास्ते अगर कहीं का लाज हो जाए, मारा को गुआंडी का चीज मांग लिया नाम दे सका, पर खासकर लखते जिगर में कोई दे सके, लेकर फरार हो जाए। देखो आशिक क्या चीज है, फिर आशिक में औलाद कैसी है, इस्माइल नहीं क्योंकि जल्दी करने को मामलो है, देर ना हो जाए कि अल्लाह नाराज हो जाए। इसे इशक यूसुफ नबियो पैगंबर रमदा तेरी कबूले कुरान है मजनू साई ते जंगल बीच ऐसी चीज है। अभी यूसुफ जिस वक्त कैनार में सटे पाइया ने खूह के अंदर शहर मिस्र के अंदर लैला ना पतो पहुंचे, लेकिन इशिक के जरिए कासत कोई नहीं गयो, सच्चो इशिक ऐसी था। फरहादे शाहजादे Thank you.
ਹਰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਕੁੰਡੀਓ ਯਾਰ चार बंदियां शेर हर बात के अंदर जब तक दर्द ना वह फिर दर्द ता ही पैदा वह जब इश्क जलाल पैदा वह शायर फतेह मोहम्मद साहब रानी लिखिया लाभ लाण की पूछो पतंग कोलू निकले बिच तो आपके जान जिसकी शोर नहीं करियो मेहरबानी करियो पतंग उड़ की गल पूछनी जिस वेले शमा बल है तो पतंग उड़ तो उड़ तो चले आवे इतनी सोहनी उड़ान आली जिंदगी ले गया आवे लेकिन शमा ते कुर्बान कर गए ते जिंदगी वापस लेके नहीं जातो यारी को दावो जुड़ो पक्को जाहिर करके दास के चले जाए हार खा के नहीं जातो बल्कि कमाल दास के जाए पूछना के यारी आज भी इस दुनिया मारी के अंदर यारी का ना ना दाग लाग है लोग काफी काफी मंजिल के नाल खेड करता रहे तो यारी और चीज है यारी अगर वह तो फिर पतंग जिसी शायर अपना ख्याल के अंदर से के लिखे महार मोहब्बतांगी मेरे यार